नमस्कार तू आहेस ना या काव्य मैफिलीत आपण सर्वांचं मनःपूर्वक स्वागत आजच्या भागात ऐकूयात एक हिंदी कविता डॉक्टर कमला नरवरिया यांच्या पक्के रंगवाली लडकिया कविता संग्राहली ही कविता है पक्के रंग वाली लड़कियां अपने पक्के रंग की तरह मेहनत और इरादों की भी पक्की होती है उन्हें नहीं सताता है डर कि धूप उनके रंग को कहीं और पक्का न कर दे इसलिए वो बेफिक्र होकर करती है खेतों खलिहानों सड़क और खेल के मैदानों में मेहनत उनकी ये मेहनत कभी रोटी बन परिवार की भूख मिटाती है या फिर स्वर्ण में तब्दील हो देश का मान बढ़ाती है पक्के रंग वाली लड़कियां जिन्हें अपने पक्के रंग के लिए बचपन से ही घर परिवार और समाज के सुनने पड़ते हैं ताने होती है वो कई बार रंगभेद की शिकार रंग के आधार पर परखी जाती है उनकी प्रतिमा पर वो पक्के रंग वाली लड़कियां अपने पक्के जिद्दी रंग की तरह अपने जुनून की भी पक्की होती है वो भी कभी हार नहीं मानती है और एक दिन खुद को साबित करके ही मानती है वो पक्के रंग वाली लड़कियां पक्के रंग वाली लड़कियां या डॉक्टर कमला नरवरिया यांच्या कविता संग्रहातली ही हिंदी कविता आज आपण ऐकली लवकरच भेटू उद्याच्या भागात काही अन्य कवितांसह तोपर्यंत नमस्कार